فاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. کائنات کا خالق و مالک، اس کائنات کو خلق کرنے والا، اپنی عظیم ترین کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ یقیناً اہل بیت، اللہ نے یہ ارادہ کر لیا کہ آپ سے ہر طرح کے رجس کو دور رکھے، تمام طرح کی برائیوں کو دور رکھے اور آپ کو پاک رکھے اس طرح سے کہ جو پاک رکھنے کا حق ہے۔ عزیزان گرامی، ویسے تو یہ آیہ مبارکہ آیہ تطہیر کے نام سے مشہور ہے اور آیہ تطہیر کے نام سے دنیا اس آیت کو جانتی ہے اور پہچانتی ہے، لیکن اس آیت میں جو ایک لفظ آیا وہ لفظ اہل بیت ہے، اور جو وعدہ کیا گیا وہ اہل بیت کے لیے وعدہ کیا گیا کہ اہل بیت سے ہر طرح کے رجس کو دور رکھا جائے، اہل بیت سے ہر طرح کی برائیوں کو، نجاستوں کو، گندگیوں کو دور رکھا جائے، اور اللہ نے ان کو پاک کیا۔ تو جس کو اللہ پاک کرے، اب اس کے بارے میں کچھ سوچنا ہی عبث ہے، اس کے بارے میں کچھ سوچنا ہی بیکار ہے۔ میں آپ کی خدمت میں اس عشرہ مجالس میں اس عنوان کے تحت گفتگو کر رہا ہوں کہ ہم اہل بیت کو کیوں مانتے ہیں۔ چنانچہ کل میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ اہل بیت نے ہم کو اسلام بتایا، اہل بیت نے ہم کو مذہب بتایا، اہل بیت نے ہم کو دین بتایا، اہل بیت نے ہم کو قرآن بتایا، اہل بیت نے ہم کو تفسیر قرآن بتائی، اہل بیت نے ہم کو واجبات بتائے، اہل بیت نے ہم کو محرمات بتائے، اہل بیت نے ہماری ہدایت کی، اہل بیت نے ہمیں سیدھا راستہ بتایا، اہل بیت نے ہمیں بتایا کون سا راستہ جہنم کی طرف جاتا ہے، کون سا راستہ جنت کی طرف جاتا ہے۔ اس لیے کہ ہم کو بھی تلاش ہے، ہم کو بھی ڈھونڈنا ہے، ہم کو بھی فکر ہے، اس لیے کہ ہم دو راہے پر کھڑے ہوئے ہیں۔ ہم دو راہے پر کھڑے ہیں، ایک راستہ جہنم کی طرف جا رہا ہے، دوسرا راستہ جنت کی طرف جا رہا ہے۔ اب پتہ نہیں کون سا راستہ ہمیں لے کے جہنم کی طرف چلا جائے اور کون سا راستہ ہمیں لے کے جنت کی طرف چلا جائے۔ اس کے لیے رہنمائی اہل بیت نے کی، اہل بیت نے ہمیں بتایا کہ دیکھو یہ راستہ جہنم کی طرف جاتا ہے، یہ راستہ جنت کی طرف جاتا ہے، دو راستوں کے علاوہ کوئی تیسرا راستہ نہیں ہے۔ اپنے تمام سننے والوں کی خدمت میں میں بہت توجہ کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے کوئی تیسرا راستہ نہیں ہے،
दो रास्ते हैं, एक रास्ता जहन्नम की तरफ जाता है, एक रास्ता जन्नत की तरफ जा रहा है। अगर यकीन ना आए, अगर यकीन ना आए तो मेरे साथ सन 61 हिजरी में करबला चलिए और मैं करबला में आपको दो रास्ते दिखाता हूं कि करबला में पता चल जाएगा कि कौन सा रास्ता किधर जाता है। वैसे तो चौक और चौराहा भी है, जिसको हमारे यहां चौक या चौराहा कहते हैं कि साहब चार रास्ते हैं, एक इधर जा रहा है, एक उधर जा रहा है, ईस्ट की तरफ जा रहा है, दूसरा वेस्ट की तरफ जा रहा है, एक नॉर्थ की तरफ जा रहा है, एक साउथ की तरफ जा रहा है, छह रास्ते हैं, सात रास्ते हैं। इसी बंबई शहर में सात रास्ता भी है, 7 रास्ते, 7 रास्ते। तो चार रास्ते हों, 6 रास्ते हों, 7 रास्ते हों, मुझे उससे कोई बहस नहीं है, लेकिन आखरत में दो ही रास्ते हैं। इंसान के वास्ते सिर्फ दो रास्ते हैं, एक रास्ता जहन्नम का रास्ता है, एक रास्ता जन्नत का रास्ता है। करबला में तपते हुए सहरा में, डेजर्ट और रेगिस्तान में, यहां भी दो ही रास्ते थे, दो ही तबके थे, दो ही ग्रुप थे, दो ही नजरिए थे, दो ही तरह के अफराद थे। करबला में कोई गैर मुस्लिम नहीं था, करबला में कोई काफिर नहीं था, करबला में कोई मुशरिक नहीं था, करबला में कोई यहूदी या ईसाई या मजूसी नहीं था, करबला में सब के सब मुसलमान थे, सब ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले, सब मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले, सब नमाजी, सब के सब रोजादार, सब के चेहरों पर दाढ़ियां, सब के माथों पर गट्टे, सब कुरान को मानते थे, सब बज़ाहिर काबे को मानते थे, सब बज़ाहिर कयामत के मानने वाले थे। यानी जो इनके चेहरों पर बोल्ड लगा हुआ था, जो इनके चेहरे नजर आ रहे थे, वो खालिस मुसलमानों वाले, जहां पर नमाजें भी हैं, रोजे भी हैं, हज भी हैं, कुरान भी है, तिलावत भी है, काबा भी है। लेकिन फिर जब सब एक हैं, सब नमाजी, सब रोजादार, सब हाजी, सब अल्लाह को मानने वाले, सब रसूल अल्लाह को मानने वाले, सब के सब कयामत के कायल, तो फिर दो अलग अलग क्यों हैं, दो अलग अलग खेमे क्यों लगे हुए हैं, दो अलग अलग तरह के लोग क्यों अलग अलग बैठे हुए हैं। सबको एक साथ में रहना चाहिए था, सबको एक खेमे में बैठना चाहिए था, सबको एक छत के नीचे आना चाहिए था, ये अलग अलग क्यों हैं। तवज्जो चाहूंगा अज़ीज़ाने गिरामी, करबला में हमको पता चलेगा, करबला ने हमको बताया कि देखो रास्ते दो हैं, एक रास्ता जहन्नम का रास्ता है, एक रास्ता जन्नत का रास्ता है, एक रास्ता दोज़ख का रास्ता है, एक रास्ता जन्नत का रास्ता है। सब ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले, सब मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले, सब काबे को मानने वाले, सब कुरान को मानने वाले, सब नमाजी, सब रोजादार, सब हाजी, सब मुसलमान, तो फिर एक छत के नीचे क्यों नहीं आ गए। उनका नहीं, आप समझे नहीं, आपको मालूम नहीं है, आपने जाहिर देखा लेकिन इसको ऊपर गौर नहीं किया आपने। दो तरह के मुसलमान हैं, मगर दो तरह के मुसलमानों में दो अलग अलग तरह के मुसलमान हैं। एक वो मुसलमान हैं कि जो उम्मत के बताए हुए रास्ते पर चल रहे हैं, दूसरे वो मुसलमान हैं जो इतरत के बताए हुए रास्ते पर चल रहे हैं। एक वो मुसलमान हैं जिनका खलीफा यजीद है, जिनका रहबर यजीद है,
जो यजीद के हाथों पर बैत किए हुए हैं, दूसरे वो मुसलमान हैं जिनके इमाम हुसैन हैं, जिनके रहबर हुसैन हैं, जिनके पेशवा हुसैन हैं, जिनके मौला हुसैन हैं। हुसैन अहले बैत की फर्दों में एक फर्द हैं। तो अब मुझे कहने में यह कोई तकल्लुफ नहीं है कि करबला में हमको दो रास्ते नजर आए, एक जहन्नम का रास्ता था, एक जन्नत का रास्ता था, एक यजीद का रास्ता था, एक हुसैन का रास्ता था। करबला में हमें दो सरदार मिले, एक उमर साद और एक हुर। दो लश्कर हैं, दो रास्ते हैं, दो सरदार हैं। एक सरदार एक रास्ते पर चला, दूसरा सरदार सुबह आशूरा दूसरे रास्ते पर आ गया। दो सरदार दो रास्तों पर अलग अलग चले। एक सरदार के सामने मुल्क रय की गवर्नरी थी, दूसरे सरदार के सामने हुसैन के दर पर आ करके हुसैन के कदमों पर सर रख करके जन्नत थी। दुनिया ने देख लिया कि जो दुनियावी रास्ते पर चला, जो यजीद के रास्ते पर चला, जो जहन्नम के रास्ते पर चला, उसे रुसवाई मिली, उसे मुल्क रय ना मिला, उसे जिल्लत मिली, उस पर लानत है, उस पर मलामत है। आज कोई उमर साद की तारीफ नहीं करता, लेकिन जो रास्ता हुसैन का रास्ता था, जो रोशनियों का रास्ता था, जो जन्नत का रास्ता था, दूसरा सरदार जब हुसैन के रास्ते पर चला तो उसको फातिमा जहरा का रुमाल मिल गया, हुसैन का दामन मिल गया, हुसैन का जानू मिल गया, और उसको सुबह कयामत तक के वास्ते सलाम मिल रहे हैं। अजीजाने गिरामी, हम अहले बैत के गुलाम हैं, अहले बैत के मानने वाले हैं, उनसे अकीदत और मोहब्बत रखने वाले हैं। हमने अपने लिए जो रास्ता मुंतखब किया, हमने अपने वास्ते जो रास्ता चुना, वह अहले बैत का रास्ता था। हम अहले बैत को क्यों मानते हैं? चुनांचे इस सिलसिले में मैं कल आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था कि हमको अहले बैत ने उसूले दीन बताए, तौहीद की तालीम हमको अहले बैत से मिली, अदालत की तालीम, अदले परवरदिगार की तालीम हमको अहले बैत ने दी, नबूवत के बारे में हमको अहले बैत ने बताया। मैं वजाहत कर चुका, लेकिन फिर आपकी खिदमत में वजाहत कर दूं कि किसी के जहन में यह ना आए कि मैं रसूलुल्लाह को अलग कर रहा हूं। अहले बैत में रसूलुल्लाह भी शामिल हैं, अहले बैत में रसूलुल्लाह शामिल हैं, इसलिए कि रसूलुल्लाह ही ने दुआ की थी, पालने वाले गवाह रहना, ये मेरे अहले बैत हैं। अहले बैत में रसूल भी शामिल हैं। तो अब जहां जहां मैं लफ्ज़ अहले बैत इस्तेमाल करूंगा, उसमें रसूलुल्लाह शामिल होंगे। बात नबूवत पर आके तमाम हो गई थी और वक्त तमाम हो गया था। आज उसी सिलसिले को आगे बढ़ाऊं। नबूवत के बाद हमारे पास इमामत है। इमामत भी एक ओहदा परवरदिगार है, इमामत भी वो ओहदा है जो अल्लाह अता करता है, इमाम भी अल्लाह बनाता है। जिस तरह नबियों को अल्लाह ने भेजा, उसी तरह इमामों को अल्लाह ने भेजा। जिस तरह नबी अल्लाह की सरकार से आए, उसी तरह इमाम भी अल्लाह की सरकार से आए। गौर कीजिएगा अज़ीज़ाने गिरामी, इमाम भी अल्लाह ही की सरकार से आए और इमाम भी अल्लाह ही ने मुंतखब किया। इमामत वो ओहदा है जो अल्लाह हर किसी को अता नहीं करता, अपने खास बंदों को अता करता है, खास बंदों को देता है, और यूं ही अता नहीं करता बल्कि उनका पहले इम्तिहान लेता है, उसके बाद इमामत का ओहदा अता करता है।
चुनांचे आप कुरान उठा के देख लीजिए, कुरान मजीद में आपको नजर आएगा जहां पर जनाब इब्राहिम का जिक्र है वहां पर यह मौजूद है कि जहां परवरदिगार आलम ने फरमाया वाहिदिब तला इब्राहिमा रब्बहु बेकलिमातिन फातम्मा हुन्ना काला इन्नी जायलो काले नास इमामा। हमने इब्राहिम को चंद कलिमात के जरिए मुब्तला इम्तिहान किया, इब्राहिम ने इम्तिहान को पूरा किया तो हमने इब्राहिम को इंसानों का इमाम बना दिया। इब्राहिम इंसानों के इमाम बने। अल्लाह ने कुरान में यह कहा है कि हमने इब्राहिम को इंसानों का इमाम बनाया, तो इमाम बनाने वाला अल्लाह है। अल्लाह ने इब्राहिम को इंसानों का इमाम बनाया, मगर इब्राहिम नबी भी हैं, इब्राहिम इमाम भी हैं। इब्राहिम नबी भी हैं, इब्राहिम इमाम भी हैं। जब नस्ल इब्राहिम आगे बढ़ी, नस्ल इब्राहिम ही में नबी भी आए, नस्ल इब्राहिम में इमाम भी आए। सबसे बड़ा रसूल भी नस्ल इब्राहिम ही में है और सबसे बड़ा इमाम भी नस्ल इब्राहिम ही में है। इमाम भी नस्ल इब्राहिम ही में है। जो इमाम है 12 वो भी नस्ल इब्राहिम ही में है। सबसे बड़ा रसूल खत्मी मर्तबत उनका सिलसिला मिलता है जनाब इब्राहिम से और मौला अली से लेकर के इमाम आखिर तक यह सिलसिला जनाब इब्राहिम से। लेकिन इब्राहिम इंसानों के इमाम हैं, इब्राहिम छोटे नबी हैं। लेकिन जब नस्ल इब्राहिम आगे बढ़ती है तो सरदार रसूल भी नस्ल इब्राहिम से है और अमीरुल मोमिनीन वो भी नस्ल इब्राहिम ही से हैं, इमाम मुबीन भी नस्ल इब्राहिम से है। इमामत ओहदा परवरदिगार है। हमको इमामत के बारे में तालीम दी गई। हमारे इमाम मासूम हैं, हमारे इमाम पाक हैं, हमारे इमाम मुंतखब करदा परवरदिगार हैं। हमारे इमाम वो हैं जिनको हम इमाम मानते हैं, जो अल्लाह की तरफ से मजहब की हिफाजत करने के वास्ते आए, जिन्होंने अल्लाह की तरफ से आकर के दीन की हिफाजत की, दीन को पहलाया भी है, दीन को पहुंचाया भी है, दीन को बचाया भी है। तो अज़ीज़ाने गिरामी, ये इमामत है जिसकी तालीम, जिसके बारे में हमको अहले बैत ने बताया। जब इमामत के बाद आखिरी मंजिल आई कयामत की, उसूल दीन में आखिरी कयामत है, तो कयामत के बारे में भी हमको अहले बैत ने बताया। देखिए, ये वो चीज है जो अभी आई नहीं है। नबुवत आई, आखिरी रसूल आकर के हमारे दरमियान से रुखसत हो गया। इमाम तशरीफ लाए, 11 तशरीफ लाए जिनको शहीद कर दिया गया। 12वां आया जो हुक्म खुदा से आज भी जिंदा है, हिजाब गैब में है। मगर कयामत अभी नहीं आई है। कयामत के बारे में हमको बताया गया, कयामत के बारे में हमको रसूल ने बताया, कयामत के बारे में हमको मजहब ने बताया, कयामत के बारे में हमको कुरान ने बताया। चुनांचे कुरान कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फैदा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ ज़िलज़ालुहा, वो दिन जिस दिन जमीन जोर से हिला दी जाएगी, कस के जमीन को हिला दिया जाएगा। सुनिए, कयामत का तस्किरा है, जिस दिन जमीन को कस के हिलाया जाएगा, जब जोर से हिलाई जाएगी तो एक इंसान जमीन पर हाथ रख के कहेगा कि जमीन तुझे क्या हो गया है। वकाल इंसान व मालहा, एक इंसान जमीन पर हाथ रख के कहेगा तुझे क्या हो गया है, तो जमीन बोलने लगेगी, जमीन गोया होगी,
जमीन अपने दिल के हाल बयान करना शुरू करेगी उस इंसान से जो जमीन पर हाथ रख के जमीन से कहेगा कि तुझे क्या हो गया है। जमीन बोलने लगेगी। अजीजाने गिरामी, यह मंजर अभी रूनुमा नहीं हुआ। कुरान कह रहा है कि यह जमीन कस के हिला दी जाएगी। हल्का सा जलजला आता है, मामूली झटका आता है तो हमारे शहर वीरानों में बदल जाते हैं, लेकिन कुरान कह रहा है जब जमीन कस के जोर से हिला दी जाएगी तो हमारा तो पता ही नहीं होगा, हम मलबे के नीचे दबे हुए होंगे। मगर कोई इंसान होगा जो जमीन पर हाथ रखेगा, जमीन की कपकपाहट, जमीन की थरथराहट, जमीन का हिलना रुक जाएगा और उस इंसान से जमीन बोलने लगेगी, उस इंसान से जमीन बात करने लगेगी, अपने दिल के हाल बयान करेगी। यहां पर नमाज पढ़ी गई, यहां पर इबादत की गई, यहां पर किसी को बेगुनाह कत्ल किया गया, यहां पर चोरी का माल रख के रखा गया, यहां पर ये जुर्म हुआ, यहां पर ये गलत काम हुआ, यहां पर ये नेक काम हुआ, यहां पर इबादतें हुई, यहां पर सजदे हुए, यहां पर आजादारी हुई, तो जमीन अपने दिल के हाल बयान करेगी। अब यह इंसान कौन है जो जमीन पर हाथ रख के कहेगा तुझे क्या हो गया है? यह इंसान कौन इंसान है? चुनांचे हमें नहीं मालूम कि यह कौन इंसान है, इसलिए कि ना इसमें कोई मौलाना है, ना कोई जनाब है, ना कोई उस्ताद है, ना कोई प्रोफेसर साहब हैं, ना कोई बहुत बड़े सेठ हैं, ना कोई बहुत बड़े सुल्तान और शहनशाह हैं, ना कोई बहुत बड़े VVIP हैं जो जमीन से कहेंगे। चुनांचे तफसीर अहले बैत में है कि इस इंसान से मुराद मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम होंगे, जो जमीन से कहेंगे कि तुझे क्या हो गया है। जमीन अपने दिल के हाल बयान करेगी। अब समझ में आया कि हम अली को अबू तुराब क्यों कहते हैं, अली अबू तुराब क्यों कहलाते हैं। हां अजीजाने गिरामी, अहले बैत ने हमको उसूल दीन बताए, अहले बैत ने हमको अल्लाह के बारे में बताया, अहले बैत ने हमको कयामत के बारे में बताया। उसके बाद तारीख आगे बढ़ती है। मजहब में उसूल दीन के बाद जो दूसरी चीज आती है वो फुरू दीन है। फुरू दीन में अव्वल नमाज, दूसरे रोजा, तीसरे हज, चौथे जकात, पांचवें खुम्स, छठे जिहाद। ये फुरू दीन है जिसमें अव्वल नमाज है। अव्वल नमाज है। बेशक बेशक मैं कल की मजलिस में अर्ज कर चुका कि नमाज का तरीका और सलीका हमको अहले बैत ने बताया। हम नमाज पढ़ते हैं मगर हमारे दिल में खौफ नहीं होता। जब अली नमाज पढ़ते थे तो उनके दिल में खौफ खुदा होता था, हाथ पैरों में राशा होता था। लेकिन एक नमाजी ऐसा भी था, एक नमाजी ऐसा भी था कि जिसने दोनों तरफ रसूल के साथ रुख करके नमाज पढ़ी। अल मुसल्ली मा नबीला क़िबलतैन, ये अली हैं जिन्होंने दो क़िबलों की तरफ रुख करके रसूल के साथ नमाज पढ़ी। आपको मालूम है कि पहले जो रुख होता था, जो पहला क़िबला था, वो बैतुल मुकद्दस था। सरकार रसालत बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे। आज काबे की तरफ रुख करके नमाज होती है, लेकिन शुरू शुरू में, इब्तिदा में बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज होती थी। रसूल नमाज पढ़ रहे हैं,
रसूल के पीछे अली हैं जो पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, रसूल का रुख बैतुल मुकद्दस की तरफ है। कि ऐसे आलम में, ऐसी कैफियत में, ऐ नमाज के आलम में जनाब जिब्राइल तशरीफ लाए और रसूल की खिदमत में हाजिर होकर कहा कि अल्लाह ने बात तोहफे दुरूद व सलाम के कहलवाया है कि आप क़िबले का रुख तब्दील कर दीजिए, अब बैतुल मुकद्दस से काबे की तरफ अपना रुख मोड़ लीजिए, बैतुल मुकद्दस से काबे की तरफ आपका रुख मुड़ जाए। हुक्म आया था, रसूलुल्लाह ने फौरन हुक्म की तामील की, रसूल ने अपना रुख मोड़ा, ऐन नमाज के आलम में बैतुल मुकद्दस की तरफ से काबे की तरफ रुख हो गया। अभी तक क़िबला अव्वल बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ रहे हैं। तवज्जो चाहूंगा दीदाने गिरामी, मेरी तरफ ध्यान रखिएगा कि बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ रहे हैं। जिब्राइल अमीन रसूलुल्लाह की खिदमत में आए हैं, आयन आलम नमाज में रसूल से कहा, रसूल नमाज पढ़ रहे थे, यकीनन कोई ना कोई टेस्ट होगा जिसको अदा कर रहे होंगे, पता नहीं रसूलुल्लाह कोई सूरे की तिलावत फरमा रहे थे, पता नहीं रसूलुल्लाह कौन से जुमले थे नमाज में, कौन सा टेक्स्ट था, कौन सी दुआ थी जिसके कलेमात रसूलुल्लाह की ज़बान मुबारक से जारी थे, कि रसूलुल्लाह ने अपना रुख फौरन उसी लम्हे तब्दील किया और बैतुल मुकद्दस से खाने काबा की जानिब रुख मोड़ा। लेकिन देखने वालों ने देखा कि सिर्फ और सिर्फ रसूल का ही रुख नहीं मोड़ा, बल्कि रसूल के पीछे जो नमाज पढ़ रहा था उसने भी अपना डायरेक्शन चेंज किया, उसने भी अपना रुख मोड़ा, रसूल का रुख मुड़ा और रसूल के साथ साथ अली का रुख भी मुड़ा, अली का रुख भी मुड़ा। एक साथ दो लोगों ने अपना रुख चेंज किया, रसूल ने रुख चेंज किया, अली ने अपना रुख तब्दील किया। अब यहां पर एक मिनट के वास्ते ठहरिए, आप रुकिए, गौर कीजिए, तज्जिया कीजिए, एनालिसिस कीजिए। वही तो रसूल पर आती है। मुसलमान बड़े जोरों शोर से कहता है, अरे साहब वही किसी गैर पर नहीं आती है, वही तो रसूल पर आती है। आवाज मलक रसूल सुनता है। मैंने कहा बेशक बेशक, मैं इस वक्त इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता कि वही सिर्फ और सिर्फ नबी पर आती हो या रसूल पर आती हो और किसी पर नहीं आती हो, वरना इस मसले को तो कुरान ने अलग वाजे कर दिया ये कह करके, वह है ना अला उम्मे मूसा, हमने मूसा की मां पर वही नाजिल की, वो अलग चैप्टर है, इस वक्त वो जेर बहस नहीं है। क्या साहब वही तो नबी पर आती है, रसूल पर आती है। मैंने माना कि वही नबी पर आई, वही रसूल पर आई। जिब्राइल ने हुजूर सवरे कायनात की खिदमत में अर्ज किया कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि डायरेक्शन चेंज कर दीजिए, क़िबले का रुख चेंज कर दीजिए, रसूल चेंज करें, रसूल के साथ साथ अली ने क्यों चेंज किया, अली ने क्यों अपना रुख तब्दील किया। तो आपको दो बातों में से एक बात मानना पड़ेगी, एक बात मानना पड़ेगी। दो बातें हैं मेरी नजर में, उसमें से एक बात आपको मानना पड़ेगी। या तो यह मानिए, या तो आपको यह मानना पड़ेगा कि आवाज जिब्राइल रसूल के साथ साथ अली भी सुन रहे थे। तवज्जो चाहूंगा दीदाने गिरामी, या तो आवाज मलक रसूल के साथ साथ अली भी सुन रहे थे, या तो ये मानिए या ये मानना पड़ेगा, चाहे हालत नमाज ही क्यों ना हो, अली हर मौके पर हर लम्हे इत्तबाए मोहम्मद कर रहे थे, इत्तबाए रसूल कर रहे थे। अगर मोहम्मद ने रुख चेंज किया तो रसूल ने भी चेंज कर दिया और बाकी जमात वैसे की वैसे ही खड़ी रही।
आवाज मलक रसूल ने सुनी, तो रसूल के साथ दो कबीलों की तरफ रुख करके नमाज पढ़ने वाले अली हैं। नमाज अगर समझना है तो अहले बैत से समझिए। नमाज के बाद रोजा, अहले बैत ने हमको रोजे का तरीका और सलीका बताया, हम भी रोजा रखते हैं। रमजान आता है, हम पर रोजा वाजिब है, हमने रोजा रखा। इफ्तार के वक्त इफ्तारी खाई पेट भर के, सहरी में भरपेट सहरी की, और उसके बाद फिर अगला रोजा रख लिया। लेकिन अगर किसी वजह से आंख नहीं खुली और सहरी में सोते रह गए तो दिन भर मिजाज खराब है, तबीयत भारी है, इसलिए कि आज हमने सहरी नहीं की है, आज हमारा रोजे पर रोजा हो गया। इफ्तार में खाया, पेट भर के खाया, खूब खूब खाया, रात को खाना भी नौश किया, लेकिन अगर सहरी नहीं की तो दिन भर सर भारी है, तबीयत खराब है, बात बात पर झड़क रहे हैं, इसलिए कि आज रोजे पर रोजा हो गया। अजीजाने गिरामी, अगर रोजे पर रोजा रखा है तो अहले बैत ने, रोजे पर रोजा रखा तो अली ने, रोजे पर रोजा रखा तो फातिमा जहरा ने, रोजे पर रोजा रखा तो हसन ने, रोजे पर रोजा रखा तो हुसैन ने। जहां मुसलसल तीन दिन तक रोजे रखे और अपनी रोटियां साहिल को दे दी, खुद नमक और पानी से इफ्तार किया, दूसरे दिन अपनी रोटी साहिल को दे दी, नमक और पानी से इफ्तार किया, तीसरे दिन अपनी रोटी साहिल को दे दी, नमक और पानी से इफ्तार किया, ना शिकवा है, ना शिकायत है, ना माथे पर शिकन है, शुक्र परवरदिगार है। तीन दिन तक रोजों पर रोजे रख करके अपनी रोटियां मिस्कीनों यतीमों असीर को देके शुक्र के सजदे किए, अल्लाह को इन अहले बैत के रोजे इतने पसंद आए कि इसके बदले में इन्हें जन्नत और हरीरे जन्नत का मालिक बना दिया। जन्नत और हरीरे जन्नत का मालिक बना दिया। रोजे अगर समझना है तो दरे अहले बैत पढ़ाओ, नमाज समझना है तो दरे अहले बैत पढ़ाओ। हम अहले बैत को क्यों मानते हैं? हमसे कोई पूछे, हमसे कोई सवाल करे, आओ हमसे पूछो, सवाल करो कि तुम अहले बैत को क्यों मानते हो, हम बताएंगे कि हम अहले बैत को क्यों मानते हैं। हमने गैरों को क्यों नहीं माना है, हमने अहले बैत को क्यों माना है। जिनके कैरेक्टर, जिनकी जिंदगियां बेदाग हैं, जहां आयत तथीर का हिसार मौजूद है, जिन्होंने दुनिया में आकर के कुछ दुनिया से हासिल नहीं किया है, दुनिया से कुछ लिया नहीं है, दुनिया को दिया है, दुनिया को बांटा है, दुनिया को तकसीम किया है, दुनिया में आके लुटाया है, वरना इनके इख्तियार का आलम यह है कि अगर ये ठोकर मारें तो सोने की नहर जारी हो जाए, अगर ये हाथ धो दें तो हाथों का धोवन जवाहर बन जाए। यह अहले बैत है, खुदा की कसम यह अहले बैत की मंजिल है। रोजे की तालीम हमको अहले बैत ने दी, हज के बारे में हमको अहले बैत ने बताया, हज का सलीका तरीका हमको अहले बैत ने बताया। बेशक बेशक हज एक बहुत बड़ी इस्लामी इबादत है, हज फुरूए दीन में है। हजारों बरस पहले एक वाकया हुआ, हजारों बरस पहले एक मां अपने प्यासे बच्चे की तलाश में पानी के लिए दौड़ती रही, परेशान होती रही, ढूंढती रही। उसकी याद में बाप
अपने बेटे को ख्वाब में देखी हुई बात पर अमल करने के लिए लेकर के गया, उसकी याद में आज हज मनाया जाता है और दुनिया भर के मुसलमान खिंच के खाने काबा में आते हैं और दुनिया भर के मुसलमान खाने काबा में आके उस अजीम फरीजे को अदा करते हैं जिस फरीजे का नाम हज है। आइए अपना मुल्क छोड़िए, अपना शहर छोड़िए, अपना इलाका छोड़िए और इसी के साथ साथ खतरा भी मोल लीजिए। देखिए बहुत बड़ी बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, इसी के साथ साथ खतरा भी मोल लीजिए, इसलिए कि हज में बहुत बड़ा खतरा है। लाइफ का रिस्क तो है हज में, इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता, इसलिए कि बराबर हर दो चार साल के बाद इस तरह की खबरें आती हैं अखबारात में और टीवी पर दिखाई जाती हैं कि हज में भगदड़ हो गई, स्टैम्पीड हो गया, लोग दब गए, कुचल गए, इतने हाजी जा बहक हो गए, इतने हाजी अल्लाह को प्यारे हो गए। हज में होता है कि नहीं, वो वाजिब अमल हैं जिनके बगैर हज हो ही नहीं सकता, मुकम्मल ही नहीं, उनको अदा करना भी जरूरी है, लाइफ का रिस्क भी जरूरी है। लाइफ को रिस्क है मगर वो अमल अंजाम दिया जाएगा। शैतान को पत्थर मारना जरूरी है, भगदड़ हो गई, सफा और मरवा के दरमियान दौड़ना जरूरी है, भगदड़ हो गई, जहां पर भीड़ बहुत है भगदड़ हो गई, लाइफ का रिस्क है। मगर लाइफ के रिस्क की परवाह ना करते हुए एक फरीजे को अदा करना है, एक वाजिब को अदा करना है। मालूम यह हुआ कि जब कोई काम जरूरी हो, फरीजा हो, वाजिब हो, तो फिर जिंदगी का रिस्क नहीं देखा जाता, रिस्क जिंदगी का लिया जाता है, जिंदगी को दांव पर लगाया जाता है, जिंदगी को दांव पर लगाया जाता है। अजीजाने गिरामी, अब आज को ये ना कहे कि आप जंजीर का मातम क्यों करते हैं, आप कमा का मातम क्यों करते हैं, सर से खून क्यों निकालते हैं, इसमें लाइफ को रिस्क है। अमा अगर इब्राहिम और इस्माइल की छोटी कुर्बानी में लाइफ को रिस्क है, तो हुसैन इब्ने अली की बड़ी अजीम कुर्बानी में अगर हम रिस्क ले लें तो हैरानी की क्या बात है, परेशान होने की क्या बात है। रिस्क तो जिंदगी में हर कदम पर है। आप घर से बाहर निकले तो रिस्क है कि नहीं है, कब एक्सीडेंट हो जाए, कब गाड़ी टकरा जाए, कब कोई आगे पीछे से टक्कर मार दे, रिस्क तो हर कदम पर है ना। तो यह हज अजीम इबादत, हज में क्या है कि खाने काबा का चक्कर लगाइए। हमको अहले बैत ने बताया अजीजाने गिरामी कि हज क्या है, खाने काबा का चक्कर लगाइए, तवाफ कीजिए, तवाफ काबा के बगैर हज नामुकम्मल है, तवाफ कीजिए। कुछ खास इबादतों के मजमूए का नाम हज है। कुछ खास इबादतों के मजमूए का नाम हज है। सफा और मरवा के दरमियान कयाम अरफात, मिना वगैरह वगैरह, ये हज के अरकान में है। मगर उसमें कहीं पर दौड़ना है, कहीं सर मुंडाना है, कहीं कुर्बानी करना है, कहीं जाके शैतानों को पत्थर मारना है, कहीं पर जाके कयाम करना है एक रात, ये सारी की सारी चीजों के साथ साथ एक मामला ये भी है कि आप एक घर का तवाफ कीजिए, एक घर का चक्कर लगाइए, खाने काबा का तवाफ कीजिए,
जब तक कि आप काबे का तवाफ ना कीजिएगा तब तक आपका हज मुकम्मल नहीं होगा। हज अधूरा रह जाएगा अगर काबे का तवाफ ना किया। तो मैंने उलमा इस्लाम से कहा, हाजी हजरात से कहा, ए हुज्जाज किराम, ए उलमा इस्लाम, ये क्या कर रहे हैं आप? क्या आप एक खाली मकान है उसका तवाफ करा रहे हैं? एक खाली घर है उसका तवाफ करा रहे हैं? उसका तवाफ हो रहा है? क्या आपको मालूम नहीं है यह मकान आम मकान नहीं है, यह घर आम घर नहीं है, यह अल्लाह का घर है, बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है, तो अल्लाह के घर का तवाफ हो रहा है। तो मैंने सवाल किया, क्या अल्लाह हज के जमाने में अपने घर में आ जाता है, काबे में आगे कयाम करता है, काबे में आगे कुर्सी पर बैठता है? तो उनका, नहीं भाई ऐसी बात नहीं है, काबे में नहीं आता, तवाफ नहीं करता, वो कुर्सी पर नहीं बैठता, अल्लाह तो हर जगह है, काबे के अंदर भी है, काबे के बाहर भी है। तो फिर काबे का तवाफ कैसा? कहा नहीं नहीं बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है। तो एहतराम घर का यह है, उस घर का एहतराम यह है कि उस घर का तवाफ किया जाए तभी हज मुकम्मल होगा। एहतराम में काबा यह है कि काबे का तवाफ किया जाए। आज कुछ लोग इस बात पर एतराज करते हैं कि साहब ये आप जरिए हुसैन का तवाफ क्यों करते हैं, रोजे हुसैन का तवाफ क्यों करते हैं? हमने सवाल किया, आप हुसैन, आप अल्लाह के घर का तवाफ क्यों करते हैं, काबे का चक्कर क्यों लगाते हैं? का जिस तरीके से एहतराम काबा में हम काबे का तवाफ करते हैं, वैसे ही अजमत हुसैन को सलाम करने के वास्ते कब्र हुसैन का तवाफ करते हैं, रोज़ा हुसैन के तवाफ करते हैं। तवाफ किया और तवाफ में एक पत्थर है, उस पत्थर के चूमने का हुक्म है, क्या आप वो पत्थर चूमिए, पत्थर को बोसा दीजिए, अगर करीब से हैं तो आप अपना दहन ले जाकर के उसे चूमिए, अगर आप दूर हैं तो अपने हाथ का इशारा करके उससे चूमिए। आपने इशारा किया हाथ का और हाथ का इशारा करके अपना हाथ चूम लिया, गोया आपने पत्थर चूम लिया, आपने हजरे अस्वद को बोसा दे दिया, वो काबे में नस्ब है, काबे में लगा हुआ है, काला पत्थर है, ब्लैक स्टोन है। मैंने उलमाए इस्लाम से सवाल किया, क्या पालने वाले ये मेरी समझ में नहीं आता, इस्लाम तो बुत परस्ती मिटाने के वास्ते आया है, बुत परस्ती मिटाने के वास्ते आया है, ये क्या पत्थर चूमाया जा रहा है? क्या पत्थर को चूमो, करीब हो तो मुंह से चूमो, दूर हो तो हाथ का इशारा करके चूमो, ये चूमना कैसा? तो उन्होंने कहा कि आप समझे नहीं, यह पत्थर आम पत्थर नहीं है, यह स्टोन आम स्टोन नहीं है, यह जन्नत का पत्थर है, जन्नत से आया हुआ पत्थर है। अच्छा, अगर कोई जन्नत से पत्थर आ जाए तो उसका एहतराम यह है कि उसे चूमा जाए, उसे बोसा लिया जाए। तो अगर पत्थर जन्नत का हो तो उसका चूमना जरूरी है। तो जो जन्नत के जवानों का सरदार हो, जिनके लिए रसूल ने कहा हो कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्ना, हसन हुसैन सरदार हैं जवाना ने अहले जन्नत के। हज हमको अहले बैत ने, रसूल ने हज करके बताया और इमामों ने हमको हज की तालीम दी कैसे हज किया जाए।
कैसे काबे में दुआएं पढ़ी जाएं, कैसे इबादत की जाए, इसकी तालीम हमको हमारे आइम्मा के जरिए से। तो हज, इसके बारे में हमको अहले बैत ने बताया। चौथे हज के बाद ज़कात की मंजिल है। ज़कात में बेशक बेशक जो ज़कात अहले बैत ने निकाली, जो ज़कात अहले बैत ने दी, क्या कहना उस ज़कात का। दुनिया में बड़े बड़े राजा बादशाह गुजरे, बड़े बड़े शहनशाह गुजरे, एक से एक अमीर, बड़े बड़े पैसे वाले, एक से एक ज़कात निकालने वाले, लेकिन क्या कहना उस ज़कात अदा करने वाले का जिसने हालत रुकू में साइल को इस तरीके से अंगूठी दे दी कि कुरान में मधा आ गई, कुरान में आयत आ गई, और यह कह दिया गया कि इसने तो ज़कात दी है, यह इसकी ज़कात है। ज़कात का सलीका हमको अहले बैत ने बताया। उसके बाद पांचवें खुम्स है। फुरूए दीन में खुम्स, खुम्स में भी अहले बैत का एक शेयर है, अहले बैत का एक हिस्सा है। जो माल है, जो हमारी सेविंग है, जो हमारी बचत है साल भर की, उसका 1/5, उसका पांचवा हिस्सा जो खुम्स है, उसमें अहले बैत का शेयर है, अहले बैत का हिस्सा है। अहले बैत को हाजत नहीं है, अहले बैत को जरूरत नहीं है। ये तो वो हैं जो मुल्क सुलेमान के बराबर ज़कात निकालते हैं, ये वो हैं जो जन्नत और हरीर जन्नत के मालिक हैं, लेकिन यह हमारे ही वास्ते इंतजाम किया गया है कि देखो उनके नाम पर शेयर निकालना, और जब आफ्ताब इमामत पर्दे में चला जाए तो उनके नायब के हुक्म से उस दौलत को, उस पैसे को खर्च करो। आज कितने बड़े बड़े मजहबी काम हो रहे हैं, दुनिया भर में चलने वाले मदारिस जहां पर मजहब की तालीम दी जाती है, फ़िक़्ह अहले बैत की तालीम दी जाती है, मसाजिद हैं, इमामबाड़े हैं, वगैरह वगैरह, और तमाम काम जो तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। हमारे वो जो हौजात हैं नजफ में और कुम में, ये सब कहाँ से चल रहे हैं? खुमसी के पैसे पर तो है। दुनिया भर में जो इजाज़े तकसीम होते हैं, बड़े बड़े काम हो रहे हैं, खुमसी के पैसे पर तो हैं। ये सारे काम किसकी दौलत पर हो रहे हैं? यानि ये इमाम ही का पैसा है जिसके ज़रिए से आज दुनिया चल रही है और काम हो रहा है। खुम्स के बाद मंजिल जिहाद की है। जिहाद, जिहाद को आज मुसलमानों ने बदनाम कर दिया, जिहाद बदनाम हो गया। जिहाद एक अजीम इबादत है, सुनिएगा, जिहाद एक अजीम इबादत का नाम है। जिहाद हमारे यहां मकतबा अहले बैत में, फिक्हे जाफरी में जिहाद, इसकी परमिशन हर एक नहीं दे सकता। चूंकि जिहाद में इंसानी जान का मामला है, लिहाजा हमारे यहां फिक्हे अहले बैत में, फिक्हे जाफरी में, मकतबा अहले बैत में, हम शियों के यहां जिहाद का हुक्म कोई मुल्ला नहीं दे सकता, जिहाद का हुक्म सिर्फ और सिर्फ इमाम मासूम दे सकता है। जिहाद की परमिशन इमाम के अलावा कोई दूसरा नहीं दे सकता। हमारे यहां जो आखिरी जिहाद हुआ,
वो आज से 1400 वर्ष पहले 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को हुआ। 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी के बाद उस दिन से लेकर के आज तक हमारे पास जिहाद नहीं है। हम लड़ाइयों को जिहाद का नाम नहीं देते, हम दहशतगर्दी को जिहाद का नाम नहीं देते, हम दहशतगर्दाना हमलों को जिहाद का नाम नहीं देते, हम बेगुनाह इंसानों पर जुल्म करने को जिहाद का नाम नहीं देते, हम बस्तियों के उजाड़ने को जिहाद का नाम नहीं देते, हम छोटे छोटे बच्चों को बच्चों के यतीम होने को जिहाद का नाम नहीं देते, हम औरतों का सुहाग उजड़ने को जिहाद का नाम नहीं देते। हमारे पास जिहाद है मगर इमाम मासूम के हुक्म से है, इमाम मासूम की मर्जी से है। जिस तरीके से एक क्वालिफाइड और ट्रेन डॉक्टर सर्जन ऑपरेशन करता है, हर हमाशुमा ऑपरेशन नहीं कर सकता, जो एमबीबीएस एमएस हो कम से कम, जो एमएस की डिग्री रखता हो कम से कम या एमबीबीएस हो, उस ही को यह हक हासिल है कि वो ऑपरेशन कर सके, उस ही को यह हासिल है हक कि वो ऑपरेट कर सके मरीज को। इसी तरीके से हमारे मजहब में भी जिहाद यह सिर्फ इमाम की मर्जी से है, इमाम के हुक्म से है। बस अजीजाने गिरामी, वक्त तमाम हो गया, बात तमाम हो गई, कल इंशाल्लाह इसके आगे बात अर्ज करूंगा, आज बस बात तमाम। और अब क्या अर्ज करूं, क्या अर्ज करूं, रोने के वास्ते साल भर मजलिसों में मसाइब पढ़े जाते हैं, अहले बैत के गम का जिक्र होता है, उनकी मुसीबतों का तस्करा बयान किया जाता है, करबला के वाकयात बयान किए जाते हैं, मगर क्या इन अय्याम में भी, क्या इन रातों में भी, क्या इन दिनों में भी कुछ पढ़ने की जरूरत है तब आंखों से आंसू निकले, कुछ बयान करने की जरूरत है तब हुसैन पर आंसू बहे? क्या रोने के लिए यह काफी नहीं है कि आज पांचवी रात आ गई, ये पांचवी रात हम मातम करते हैं ज़ैनब के उन लाडलों का, पांचवी रात हम मातम करते हैं ज़ैनब के उन बच्चों का जिनको शबे आशूर माँ ये बता रही थी, मेरे बच्चों अगर कल तुमने अपने मामू पर अपनी जान निछावर न की तो ये माँ दूध न बख्शेगी। अजीजों सलाम कीजिए करबला की उन माओ पर, करबला की उन बीबियों पर हमारा सलाम, करबला की उन माओ पर हमारा सलाम जिन माओ ने अपने बच्चों को समझाया, अपने बच्चों को सिखाया, अपने बच्चों को तालीम दी, अपने बच्चों से ये कहा मेरे बच्चों कल कुर्बानी आले मोहम्मद का दिन है, तुम अपनी जाने आका हुसैन पर कुर्बान कर देना, अपने को हुसैन पर निछावर कर देना। आशूरे की रात तमाम हुई, आशूरे का दिन निकला, ज़ैनब के लाडले हुसैन की खिदमत में आए, हाथों को जोड़ा, ए मामू जान इजाजत दे दीजिए। हुसैन ने मना किया, हुसैन ने इजाजत नहीं दी, औनो मोहम्मद को रोक दिया, कहा मेरे बच्चों, मेरे बच्चों मैं तुम्हें कैसे इजाजत दूं, मैं तुम्हें क्यों कर इजाजत दूं, अगर मैंने तुम्हें मरने की इजाजत दे दी तो मेरी बहन की दुनिया उजड़ जाएगी। लीजिए पसे पर्दा से बीबी की आवाज आई, बीबी खड़ी हुई थी, कह रही थी ए मेरे भैया, ए मेरे भैया, ये तो दोनों बच्चे अगर आप पर कुर्बान हो जाएं तो आपकी बहन रोज मैशर आपकी वालदा के सामने सुरखरू होगी। हुसैन ने इजाजत दी,
और ना मोहम्मद को इजाजत मिली, दोनों शहजादे हुसैन से इजाजत लेके मां को सलाम करके मक्तल में आए, तेजी से घोड़ा दौड़ाते हुए मक्तल में पहुंचे। बहादुर दादा के बहादुर पोते, बहादुर नाना के बहादुर नवासे, जो दधियाल से भी विरसे में शजात लिए हुए थे, ननिहाल से भी विरसे में शजात मिली थी, इधर से भी शजात का विरसा, उधर से भी शजात का विरसा, बहादुर दादा बहादुर नाना मैदान में दूर तक लड़ते हुए चले गए, तलवार चला रहे थे, दुश्मनों को तहतेख कर रहे थे। एक मर्तबा लड़ते लड़ते वो शहजादे कहां तक लड़ते कि एक मर्तबा हुसैन के कानों में आवाज आई, ए आका मेरा आखिरी सलाम कबूल कीजिए, ए मामू मेरी मदद को आइए। लिया हुसैन ने वो आवाज सुनी, तेजी से हुसैन चले, अब्बास और अली अकबर साथ साथ चले। दुश्मन इन जवानों को शेरों को देख करके भागा। अब जो देखा तो ओना मोहम्मद दुनिया से सिधार चुके थे, ये दोनों शहजादे दुनिया में नहीं थे, जैनब के बाग के फूल मुरझा चुके थे, अब वो फूल दुनिया में नहीं थे, दुनिया के फूल जन्नत में जाके खिल रहे थे। एक मैयत को हुसैन ने उठाया, एक जनाजे को अब्बास ने उठाया, दोनों बच्चों की मैयतें लिए हुए हुसैन और अब्बास आए, दरे खेमा पर लाके मैयतों को रखा। अब बड़ा मुश्किल मौका था, कैसे मां से कहा जाए कि तुम्हारे बच्चों की मैयतें आ गईं, कैसे जैनब से कहें, कैसे सानिया जहरा से कहें कि आपके बच्चे अब दुनिया में नहीं हैं, ओनो मोहम्मद दुनिया से सिधार गए। हाँ हाँ, नन्हे बच्चों की मैयतें दरे खेमा पर आईं, तो मां दरे खेमा पर आगे पहुंची, तारीख या मंजर देख रही थी, मौरख लिख रहा था, दुनिया समझ रही थी कि मां अपने बच्चों की मैयतें देखेगी तो बेख्तियार आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे, मां सर के बालों को खोल लेगी, बालों को वीरान और परेशान करेगी, सरो सीना पीटेगी और कहेगी मेरे बच्चों तुम्हारे बाद ये मां उजड़ गई, तुम्हारे बाद ये मां लुट गई, तुम्हारे बाद ये मां वीरान हो गई, तुम्हारे बाद ये मां जिंदा रह के क्या करेगी। जैनब रोएंगी, जैनब सर पीटेंगी, जैनब आंसू बहाएंगी, जैनब सर के बाल खोलेंगी, जैनब मुंह पर तमाचे मारेंगी, मगर दुनिया की हैरत न रही जब जैनब ने बच्चों की मैयतों को देखा और अपनी पेशानी को खाक पर रख दिया। पालने वाले तेरा शुक्र, तूने मेरी कुर्बानियों को कबूल कर लिया। पालने वाले मेरे बच्चे तो कुर्बान हो गए, मगर मेरे भैया हुसैन को सलामत रखना। मैं कहूंगा बीबी जैनब, करबला में उस वक्त आपका क्या आलम हुआ होगा जब मनादी की आवाज आई होगी, अला कुतल हुसैन बे करबला, अला जुबेहल हुसैन बे करबला।